दोस्तों डेली फैक्ट में आपको स्वागत है। दोस्तों क्या आपको पता है दुनिया का सबसे बड़ा मंकी कौन सा है? दोस्तों नहीं पता है तो मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों दुनिया के सबसे बड़े मंकी के प्रजाति की साइज 5 फीट 9 इंच तक हो सकती है। दोस्तों इस मंकी का नाम है मैंड्रिल। दोस्तों आपका इस मंकी के बारे में क्या कहना है कमेंट में बताइएगा, और ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।